back to another vlog. I hope you all are doing great. Today we are going to build a new PC. मतलब फुल फन होने वाला है बिकॉज मैं रिकॉर्ड भी करने वाली हूँ एंड बहुत अच्छी हम लोग वीडियो भी बनाएंगे. दिस इज़ माई ओल्ड PC. अब एक और नया PC बनने वाला है विच इज़ स्पॉन्सर्ड बाई गेमर कनेक्ट. तो काफ़ी फ़न है. मैं तो एक्साइटेड हूँ क्योंकि PC बिल्ड किया है बट पूरा मतलब मैंने आज तक कभी पूरा PC नया बिल्ड नहीं किया है. दिस PC व्हेन आई बिल्ड दिस, इसमें स्टार्टिंग में बहुत चीज़ें नई लेकर आई थी. जैसे स्टार्टिंग में अलग रैम लिया था मैंने, देन प्रोसेसर अलग लिया है. GPU तो कभी चेंज ही नहीं हुआ है. और ऑल्सो आई एम वेरी एक्साइटेड फॉर 3060 क्योंकि अभी मेरा पहला नया GPU है तो उसके लिए मैं काफ़ी एक्साइटेड हूँ कि कितना स्मूथली गेम चलने वाला है अब. एंड देन उसके बाद में मैंने कैबिनेट भी अलग से लिया था. तो और इस वाली PC में एवरीथिंग इज़ न्यू और एक साथ बिल्ड करने वाली हूँ तो उसकी एक्साइटमेंट अलग लेवल है. तो आई एम रियली एक्साइटेड. बस 10-15 मिनट में स्टार्ट करूँगी एंड टिल देन इसी कंडीशन में या तो आप इसको पकड़ लो.